Welcome once again on this second video on rural development. And before starting this session, I would like to go into the flashback. In the intro part of this video, we talked about what are the major sources of livelihood in India and rural areas. And we found that the agriculture is the main source of livelihood. Okay, and then question arises, why there is a need for development of villages, that is the rural areas. Then we come to know and we discuss in that session that more than 2/3 of India's population depends on agriculture, and that too 1/3 of the rural India still lives in poverty. So there is a need for that, and there should not be any doubt. And once again, one more important point was that we started the reforms in India, Big Bang reforms, 1991, New Economic Policy. Manmohan Singh was the Finance Minister and Narasimha Rao was the Prime Minister. So when we initiated the reforms process, then we found that the growth rate of agriculture declined, and it was almost 3% during the 1991 and 2012 period. And this reason of was that, ये बहुत important question बन जाता है यहाँ से. The reason of decline was that the public investment dropped since 1991, and the reason was what? What was the reason for that decline? Because it was expected that the private sector will make investment, that did not happen. So there is a need for rural development, and it is, if we want rural development, then we need to have a policies, clear-cut policies. In that policies, we must have some actions for rural development, and reason we have to find out what are the causes of these areas, why they are backward, and we come to know that the socio-economic backwardness depends upon various issues. So in those we have to focus on those issues. For example, there is a lack of infrastructure in the rural areas, there is a lack of service sector opportunities, employment opportunities are available, that is alternate employment opportunities are not available. So there are various other causes are there. So now today we are going to focus on the what are the key issues in the rural development ke samne kya key issues hai. So some of the areas which are challenging and need fresh initiatives for development in rural India includes kuch areas hain jo challenges hain, and wahan par humko एक फ्रेश इनिशिएटिव की जरूरत है, स्टार्टअप की जरूरत है. वहां पर स्टार्टअप की बात आजकल हम बहुत करते हैं, तो फ्रेश स्टार्ट की जरूरत है. और वो स्टार्ट क्या हो सकता है जो शामिल करे किन चीजों को? डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन रिसोर्स, मानव विकास पर जो फोकस करें, इंक्लूडिंग क्या है, लिटरेसी, साक्षरता, मोर स्पेसिफिकली फीमेल लिटरेसी, एजुकेशन एंड स्किल डेवलपमेंट, हेल्थ, एड्रेसिंग बोथ सैनिटेशन एंड पब्लिक हेल्थ. Next is land reforms. Next is development of the productive resources of each locality. Infrastructure development like electricity, irrigation, credit, marketing, transport facilities, including construction of village roads, feeder roads to nearby highways, facilities for agriculture, research and extension, and information dissemination. Uska prachar prasar kiya jaye. So infrastructure development kisi bhi व्यवस्था को बदलने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर की बहुत जरूरत होती है. जैसे फॉर एग्जांपल, अगर आपका ह्यूमन बॉडी है और उस ह्यूमन बॉडी में अगर इंफ्रास्ट्रक्चर ना हो, अगर हम जो समझाने के लिए बोल रहा हूँ इस बात को, अगर ह्यूमन बॉडी में ट्रांसपोर्ट सिस्टम, जैसे हमारा वेन्स है, नर्व्स है, अगर ट्रांसपोर्ट सिस्टम की तरह, अगर ट्रांसपोर्ट सिस्टम नहीं हो तो उसमें बहने वाला रुधिर जो है, ब्लड जो है, वो कैसे पहुंचेगा शरीर के विभिन्न भागों. अब इसी कॉन्सेप्ट को उठाइए, सड़कें हमारे वेंस की तरह है, नर्व्स एंड वेंस की तरह है. अगर सड़कें नहीं होंगी, ब्लड अर्थात लॉजिस्टिक्स जो सामान है वे एक जगह से दूसरे जगह नहीं जाएंगे, व्यापार नहीं होगा, तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज रुक जाएंगी. तो इस चीज को ऐसे समझा सकते हैं, तो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट लाइक इलेक्ट्रिसिटी, इरीगेशन, क्रेडिट, मार्केटिंग, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज, including construction of village roads and feeder roads to nearby highways,
facilities for agricultural research and extension and information dissemination. अब ये सारी चीज़ें होनी चाहिए. एक कॉन्सेप्ट जो है भारत में, अगर कहा जाए रोड रिवॉल्यूशन के फादर कौन है, रिवॉल्यूशन की बात करो, रोड के कंस्ट्रक्शन की नहीं बात करो, रोड रिवॉल्यूशन की बात कर रहा हूँ, तो अटल बिहारी वाजपेयी को कहा जाए तो रोड रिवॉल्यूशन के फादर को कहा जा सकता है, बिकॉज द वे ही स्टार्टेड एंड देन उसके रिवॉल्यूशन तो आया, उस रिवॉल्यूशन को एक नई जान, नई ऊंचाई तक पहुंचाने का काम अगर किया तो माननीय से नितिन गडकरी जी ने किया, जिन्होंने भारत में इंफ्रास्ट्रक्चर का बहुत कम समय में इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर का एक अंबार लगा दिया कि आने वाले कई सालों तक ही विल बी रिमेम्बर्ड एज ए रोड मैन ऑफ और इंफ्रास्ट्रक्चर मैन ऑफ इंडिया. अगर एक अलग से जीके बनना हो तो इंफ्रास्ट्रक्चर मैन ऑफ इंडिया तो नितिन गडकरी जी. खैर, स्पेशल मेजर्स फॉर एलिवेशन ऑफ पॉवर्टी, अलग से एक प्रयास करना पड़ेगा, स्पेशल मेजर्स लेने पड़ेंगे, मतलब पॉलिसी बनानी पड़ेगी इस पॉवर्टी, गरीबी को दूर करने के लिए अलग से पॉलिसी बनानी पड़ेगी. एंड ब्रिंगिंग अबाउट सिग्निफिकेंट इम्प्रूवमेंट इन द लिविंग कंडीशन ऑफ द वीकर सेक्शन ऑफ द पॉपुलेशन, एम्फसाइजिंग एक्सेस टू प्रोडक्टिव एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज. तो अलग से हम जब गरीबी को दूर करने के लिए प्रयास करेंगे, इसके बाद ब्रिंगिंग अबाउट सिग्निफिकेंट इम्प्रूवमेंट इन द लिविंग कंडीशंस, लोगों के रहन सहन में जो हमारे गरीब तबके हैं उनके में अगर परिवर्तन लाएंगे तो उसकी वजह से जो है प्रोडक्टिव एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज, मतलब एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज भी बढ़ेंगी. ऑल दिस मीन्स दैट पीपल एंगेज्ड इन फार्म एंड नॉन फार्म एक्टिविटीज इन रूरल एरियाज हैव टू बी प्रोवाइडेड विद द वेरियस मीन्स दैट हेल्प देम इनक्रीज द प्रोडक्टिविटी. मीन्स हमारी सुविधाएं जो देने की जो देने का जो तरीका होगा, वी हैव टू सी द एरियाज एंड बेस्ड ऑन द एरियाज देयर नीड देयर कंडीशनिंग ज्योग्राफिकल कंडीशंस, वहां पर इकोनॉमिक जो अपॉर्चुनिटीज है, एंड बेस्ड ऑन दैट स्कोप वी हैव टू गवर्नमेंट मस्ट पास द फैसिलिटीज इन देम. मीन्स राजस्थान में अगर हम क्या कहें फिशरीज के लिए दें फैसिलिटीज लोन दे तो दैट इज नो यूज एट ऑल. तो इसलिए हमको क्या करना पड़ेगा, एरिया स्पेसिफिक प्लानिंग बनानी पड़ेगी, रीजन स्पेसिफिक प्लानिंग बनानी पड़ेगी, एंड बेस्ड ऑन दैट वी कैन पास ऑन द रिसोर्सेज टू दैम एंड देन प्रोडक्टिविटी एंड प्रोडक्शन विल सीन देयर. सो ऑल दिस मीन्स दैट पीपल इंगेज इन द फार्म एंड नॉन फार्म एक्टिविटीज इन रूरल एरियाज हैव टू बी प्रोवाइडेड विद द वेरियस मीन्स दैट हेल्प देम इंक्रीज द प्रोडक्टिविटी. जिस क्षेत्र में भी काम कर रहे हैं वहां प्रोडक्टिविटी मीन्स पर यूनिट जो प्रोडक्शन है वो बढ़ जाए तो वो प्रोडक्टिविटी. दे ऑल्सो नीड टू बी गिवन अपॉर्चुनिटीज टू डाइवर्सिफाई इनटू वेरियस नॉन फार्म प्रोडक्टिव एक्टिविटीज, नॉन फार्म प्रोडक्टिव एक्टिविटीज, फार्म प्रोडक्टिविटीज और नॉन फार्म प्रोडक्टिव एक्टिविटीज. तो हमको नॉन फार्म एक्टिविटीज में जो डाइवर्सिफिकेशन जो है वो लाना पड़ेगा, और डाइवर्सिफिकेशन जितना ही होगा उतना ही लोगों को एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज बढ़ेंगी, सच एज फूड प्रोसेसिंग. ट्रेडिशनल प्रोडक्शन क्या एग्रीकल्चर का, टोमेटो हुआ, लेकिन टोमेटो से टोमेटो केचप बन जाए, पिकल सॉरी मैंगो है, मैंगो से मैंगो पिकल बन जाए, इसी तरह जैम है या इस तरह का जो इंडस्ट्रीज हैं वो इस तरह काम से. नैसे कोकोनट सब मैंने एग्जाम्पल लिया, अगर नारियल का एग्जाम्पल हो तो केरला जाना पड़ेगा, केरला में नारियल का जो अंदर का तो एक है कि नारियल का जो कोकोनट खाते हैं लोग उससे तो ऑयल निकाल लो या कुछ और भी कर लो, जो भी हम कर सकते हैं तो गिरी बना लो कुछ मिठाइयों पर डालने के लिए कुछ भी, लेकिन नारियल का जो प्रोडक्ट है उसका पेड़ से कि जो पत्ते हैं उससे क्या बनाया सकता है, जो नारियल का ऊपर का कवर होता है उस कवर से क्या बना सकते हैं, तो उसके बेस पर बहुत सारी इंडस्ट्रीज खड़ी की जा सकती हैं और हैं भी वास्तव में देखा जाए तो उसकी मार्केटिंग करना उस पर सरकार को. तो ये मेरे कहने का मतलब कि एरिया स्पेसिफिक हमको प्रयास करना पड़ेगा. इनेबलिंग देम बेटर एंड मोर अफोर्डेबल एक्सेस टू हेल्थ केयर सैनिटेशन फैसिलिटीज एट वर्क प्लेसेस एंड होम्स एंड एजुकेशन फॉर ऑल वुड ऑल्सो नीड टू बी गिवन टॉप प्रायोरिटी फॉर रैपिड रूरल डेवलपमेंट. अब गांव के विकास के लिए किन किन चीजों पर फोकस करने की जरूरत है. इनेबलिंग देम बेटर एंड मोर अफोर्डेबल एक्सेस टू हेल्थ केयर, स्वास्थ्य सुविधाओं पर उनकी जो पकड़ है, उन स्वास्थ्य सुविधाओं की जो फैसिलिटीज है उसमें काम करने की जरूरत है. दूसरा सैनिटेशन फैसिलिटीज, जहां रहते हैं वहां साफ सफाई हाइजीन सब चीजों की
जो निकासी हो पानी का, कई बार क्या होता है बीमारी इन सब चीज़ों की वजह से होती है और डेथ रेट बढ़ जाती है। एट वर्क प्लेस जहाँ काम करते हैं वहाँ भी इस तरह की व्यवस्था है, एंड होम्स घर और एजुकेशन फॉर ऑल, ऐसे जो लोग हैं जो राइट टू एजुकेशन जो है इन्हीं लोगों के लिए एक्चुअली है। तो एजुकेशन फॉर ऑल वुड ऑल्सो नीड टू बी गिवन टॉप प्रायोरिटी फॉर रैपिड रूरल डेवलपमेंट। तो ये हमारा था आज के इस वीडियो लेसन में, फोकस किया इस बात पर कि रूरल डेवलपमेंट के सामने क्या क्या चैलेंजेस हैं, क्या इश्यूज हैं। अगर इन चैलेंजेस को हम ओवरकम कर लेते हैं, इनको हम इनसे दो चार हो जाते हैं, देन द डेवलपमेंट इज रूरल डेवलपमेंट इज पॉसिबिलिटी। थैंक यू थैंक यू थैंक यू।